स्टार्ट होने से पहले आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है आज के हमारी इस नई वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं नंदा एक्सप्रेस चैनल। दोस्तों, इंडियन रेलवे ने अभी 10 दिसंबर से 402 बंद पड़ी ट्रेनों को खोलने का सबसे बड़ा आदेश दे दिया है। यहाँ पर हम बात करेंगे कि कौन कौन से राज्यों के लिए कितनी ट्रेनें चलने वाली है और एक राज्यों के लिए कितनी ट्रेनें चलेंगी, कौन कौन से बड़े बड़े राज्यों से गुजरते हुए अपने गंतव्य स्थान तक पहुँचेगी। उन सभी ट्रेनों के बारे में हम पूरी डिटेल से बात करने वाले हैं। इन सभी ट्रेनों की नाम क्या है, नंबर क्या है, रूट क्या है, लिस्ट क्या है और कौन कौन से स्टेशनों से होते हुए गुजरेगी, पूरी डिटेल के साथ हम बात करेंगे। और ये भी बात करेंगे कि यहाँ पर आपको कौन कौन से ट्रेनों की टिकट बुकिंग ऑनलाइन मिल रही है और कौन कौन से ट्रेनों की टिकट बुकिंग आपको यहाँ पर ऑफलाइन होगी। पूरी डिटेल के साथ हम बात करेंगे इस वीडियो में, स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरे एंड तक बने रहिएगा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आपको बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हमारी पहली ट्रेन आती है कोचुवेली देहरादून एक्सप्रेस। यह ट्रेन आपको कोचुवेली से देहरादून तक जाएगी और देहरादून से कोचुवेली तक जाएगी। इस ट्रेन की नंबर है 12287 12288। इस ट्रेन की टिकट बुकिंग आपको ऑनलाइन IRCTC के ऑफिशियल वेबसाइट पर होगी, ऑफलाइन नहीं मिलेगी। यह ट्रेन आपको अप एंड डाउन दोनों में अवेलेबल है। हमारी अगली ट्रेन है राप्ती सागर सुपर फास्ट एक्सप्रेस। इस ट्रेन की भी टिकट बुकिंग आपको ऑनलाइन होगी, ऑफलाइन इसकी टिकट बुकिंग नहीं होगी। यह ट्रेन आपको केरल से एर्नाकुलम तक जाएगी और एर्नाकुलम से पुनः केरल तक जाएगी। अप एंड डाउन दोनों में अवेलेबल है और इस ट्रेन की नंबर है 12511 12512। काफ़ी अच्छी ट्रेन है। हमारी अगली ट्रेन है अमृतसर कोचुवेली एक्सप्रेस। यह ट्रेन आपको अमृतसर से कोचुवेली तक जाएगी और कोचुवेली से अमृतसर पुनः जाएगी। यहाँ पर दोस्तों एक राज्य के लिए 2 ट्रेनें अवेलेबल है। इस ट्रेन की टिकट बुकिंग आपको ऑफलाइन होगी और ऑनलाइन दोनों होगी, लेकिन ऑनलाइन ले तो ज़्यादा बेहतर होगा आप लोगों के लिए। हमारी अगली ट्रेन है गुवाहाटी त्रिवेंद्रम एक्सप्रेस। यह ट्रेन आपको त्रिवेंद्रम से केरल तक जाएगी और केरल से गुवाहाटी त्रिवेंद्रम एक्सप्रेस ट्रेन है। यह आपको त्रिवेंद्रम से केरल जाएगी और केरल से त्रिवेंद्रम तक जाएगी। अप एंड डाउन दोनों में अवेलेबल है। इस ट्रेन की टिकट बुकिंग ऑनलाइन होगी। हमारी अगली ट्रेन है अमरनाथ एक्सप्रेस। यह ट्रेन आपको जम्मू तावी से गुवाहाटी तक जाएगी और गुवाहाटी से जम्मू तावी पुनः जाएगी। अप एंड डाउन दोनों में अवेलेबल है। इस ट्रेन की टिकट बुकिंग आपको ऑनलाइन होगी IRCTC के ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर निजी साइबर कैफे में आप टिकट बुकिंग करवा सकते हैं। इसी के साथ चलते हैं अगली ट्रेन। तो हमारी अगली ट्रेन है अमृतसर एक्सप्रेस। यह ट्रेन आपको मुंबई से अमृतसर जाएगी और अमृतसर से मुंबई पुनः जाएगी। अप एंड डाउन दोनों में अवेलेबल होते हुए एक दिन में 2 बार ट्रेन चलाई जा रही है। इस ट्रेन की नंबर है 11057 11058। काफ़ी अच्छी ट्रेन है दोस्तों। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो रही है, जैसा कि आप लोगों को पता है। अगर कोई भी स्टेशन छूट गई हो तो आप कमेंट करिएगा, उत्तर सबसे पहले आपको मेरे ही वीडियो से यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।